बहुत बहुत धन्यवाद आपका कि आपने मुझे इस महत्वपूर्ण विषय पर अपनी बात रखने का मौका दिया आज हम इलेक्ट्रॉन रिफॉर्म्स पर बात कर रहे हैं मैं अपनी पार्टी शिवसेना की तरफ से इसकी पूरी तरीके से समर्थन करता हूँ आज 9 दिसंबर के दिन उनासी साल पहले भारत की संविधान सभा पहली बार बैठी थी उस दिन उनके सामने एक ही लक्ष्य था एक ऐसा भारत बनाया जाए जहां जनता ही जनार्दन हो 1946 में चर्चा इस बात पर की थी कि वोट का अधिकार किसे मिले और आज 2025 में चर्चा इस बात पर है कि उस वोट का सम्मान कैसे सुरक्षित रहे और इस और इसी वोट के सम्मान के लिए सबसे ज़रूरी है एसआर और इलेक्ट्रल रिफॉर्म्स जो आज जिस पर हम लोग चर्चा कर रहे हैं महोदय आज जब चर्चा इलेक्ट्रल रिफॉर्म्स की हो रही है तो ये चर्चा सिर्फ बदलाव की नहीं है ये चर्चा है इस देश के 75 साल के इतिहास की कैसे इस देश का लोकतंत्र हर चुनाव के साथ मजबूत होता गया आज 9 दिसंबर है वो दिन जब इसी संसद में इस देश की संविधान सभा की सबसे पहले बैठक हुई थी और आज उन वर्षों के बाद उसी सदन उसी दिन हम इलेक्शन रिफॉर्म्स के बारे में चर्चा कर रहे हैं आज अगर दुनिया भारत को लोकतंत्र की जननी मानता है तो उसका एकमात्र कारण हमारे चुनाव है ये वो शक्ति है जो हर पाँच साल में एक आम नागरिक को यह अधिकार देती है कि वह देश की बागडोर किसे सौंपना चाहते हैं ये डिसाइड करने के लिए मैं नमन करता हूँ हमारे संविधान निर्माताओं की उस सोच को जिन्होंने आज़ादी की पहली सुबह से हम सबको बराबर का अधिकार दिया महोदय अमेरिका जैसे विकसित देश को महिलाओं को वोट देने के अधिकार के लिए उनको 144 साल लग गए लेकिन भारत ने पहले दिन से ही ये तय किया था कि चाहे वो उद्योगपति हो या खेत में पसीना बहाने वाला किसान चाहे वो पुरुष हो या महिला सबको वोट का अधिकार मिलेगा यह समानता ही यह समानता ही हमारे सबसे बड़ी ताकत है आज जब हम यहाँ इलेक्ट्रल रिफॉर्म्स पर चर्चा कर रहे हैं तो हमें याद रखना चाहिए कि सिर्फ हम कुछ सांसदों को चुनाव जीतने या हारने के बारे में यहाँ पर चर्चा नहीं कर रहे हैं हम चर्चा कर रहे हैं पूरी प्रक्रिया पर यह चर्चा इस देश के 140 लोगों के भविष्य को सुरक्षित करने के बारे में है यह सुधार इसलिए ज़रूरी है ताकि कतार में खड़े आखिरी व्यक्ति को भरोसा इस व्यवस्था पर हो और मजबूत भरोसा इस व्यवस्था पर और मजबूत हो सके यह चर्चा उन 140 करोड़ उम्मीदों के बारे में है जो हर पाँच साल बाद इस भरोसे के साथ घर से निकलते हैं कि उनका एक वोट इस देश की तकदीर बदल बदल बद, बद, बदल देगा हम बैलेट पेपर से ई तक आए हमने हिंसा के उस दौर को भी पीछे छोड़कर आज उस दौर में कदम रखा है जहाँ कश्मीर की घाटियों से घाटियों से लेकर गढ़चिरौली के जंगलों तक रिकॉर्ड टर्नआउट वोटिंग होता है जब एक 90 साल का बुजुर्ग और पहली बार वोट डालने वाला 18 साल का युवा एक साथ कतार में खड़े होते हैं एक उद्योगपति भी उसी कतार में खड़ा होता है एक खेती करने वाला किसान भी उसी कतार में खड़ा होता है एक गरीब व्यक्ति भी उसी कतार में खड़ा होता है यही हमारी लोकतंत्र की शक्ति है महोदय यहाँ पर मैं सुन रहा था सभी विपक्ष के साथियों को कि यहाँ पर लोकतंत्र कैसे बचाया जाए इसके पाठ जो है सुबह से यहाँ पर शुरू है लेकिन इतिहास गवाह है कि इस देश के 75 सालों से 75 सालों के संसदीय इतिहास में आज तक केवल एक प्रधानमंत्री को हाईकोर्ट द्वारा इलेक्ट्रोल मैल प्रैक्टिस का दोषी मानकर सजा दी गई थी उनका नाम इंदिरा गांधी उनका नाम था श्रीमती इंदिरा गांधी जी 1975 में इलाहाबाद हाईकोर्ट ने जब उनका चुनाव रद्द किया तो उस फैसले का सम्मान करने के बजाय इस देश पर इमरजेंसी का काला धब्बा लगाने का काम भी इसी कांग्रेस ने किया इतना ही नहीं अपनी कुर्सी बचाने के लिए संविधान को ही बदल डाला और कानून ले आए कि प्रधानमंत्री के चुनाव को कोर्ट में चुनौती ही नहीं दी जा सकती जिन्होंने अपनी सत्ता के लिए संविधान का गला घोटा आज वो संविधान के प्रत हाथ में लेकर जो है यहां पर नैतिकता का ढोंग कर रहे हैं। इतिहास गवाह है उन्नीस में जब पंडित नेहरू का तथाकथित स्वर्णिम युग था जब जनादेश को बदलने के लिए बैलेट बॉक्सेस के अंदर नाइट्रिक एसिड डाला गया था जो वोट इनके खिलाफ थे उन्हें जलाकर खाक कर दिया गया इन्होंने भारत के पहले चुनाव में ही जनता के भरोसे को एसिड डालकर जला दिया गया इनका सबसे बड़ा पाप अभी यहाँ पर कुछ वक्ता डॉक्टर बाबा साहेब अम्बेडकर जी के बारे में बात कर रहे थे लेकिन वही डॉक्टर बाबा साहेब अम्बेडकर जी को संविधान संसद में पहुंचने से रोकने का काम भी इसी कांग्रेस ने किया उन्नीस में पंडित नेहरू ने खुद उनके खिलाफ उम्मीदवार उतारा और जब लगा कि बाबा साहब जीत रहे थे तो चौहत्तर हजार तीन सौ तैतीस वोटों को अवैध इनवैलिड घोषित करवाने का काम भी इन्होंने किया और आज यहाँ पर ईवीएम पर बात ये लोग कर रहे हैं इलेक्शन कमीशन पर बात ये कर रहे हैं सवाल उठा रहे सोचिए महोदय चौहत्तर हजार वोट रिजेक्ट हुए और बाबा साहब महज चौदह हजार वोटों से इन्होंने हरवा दिया और आज ये बाबा साहब का यहाँ पर उदाहरण दे जिस महापुरुष ने देश के हर गरीब और दलित को वोट का अधिकार दिया इन लोगों ने संसद में घुसने से रोकने का काम भी इन्होंने ही किया तभी वोट चोरी ये आज जो वोट चोरी चिल्ला रहे तभी वोट चोरी करने का काम कांग्रेस के माध्यम से यहाँ पर हुआ आप जरा इनके आधुनिक युग पर आते उन्नीस सौ का चुनाव और सीट थी अमेठी जहाँ से तत्कालीन प्रधानमंत्री चुनाव लड़ रहे थे वहाँ खुलेआम बूथ लूटे गए लाठियां चलाई पाप का घड़ा इतना भर गया कि चुनाव आयोग को सबूत दिखाने के बाद सबूत दिखाने के बाद सत्तानवे पोलिंग स्टेशनों पर रीपोलिंग का आदेश देना पड़ा जिस देश के प्रधानमंत्री के खुद की सीट पर निष्पक्ष चुनाव न हो सके वो आज लोकतंत्र का पार्ट जो है यहां पर सभी को पड़ा रहे यहां पर मैं टीएन एन शेषन जी का भी उदाहरण देना चाहूंगा टी एन सेशन जी जो एक निष्पक्ष अधिकार अधिकारी थे उनका उनको रातों रात कानून बदलकर उनके पर जो है काटने का काम भी इन्होंने किया आज मैं यहाँ पर यूबीटी वालों को भी सुन रहा था कल भी उनको मैं सुन रहा था लेकिन बाला साहब ठाकरे के जी के बारे में वो अभी भूल गए बात करने के लिए लेकिन मैं यहाँ पर याद दिलाना चाहूंगा कि जिस इलेक्शन कमिश्नर ने एम एस गिल ने हिंदू हृदय सम्राट बाला साहब ठाकरे जी का वोट का अधिकार छीन लिया गया था आज उसी कांग्रेस के साथ बैठने की आज बैठ रहे आज उसी कांग्रेस के साथ इनको बैठना पड़ रहा है मैं बाला साहब ठाकरे जी का एक उदाहरण देना चाहूंगा 1990 में जब बांग्लादेशियों की संख्या मुंबई में और पूरे भारत में बढ़ रही थी तभी इन्हीं बांग्लादेशियों घुसपेटियों को बाहर निकालने का बाहर निकालने की बात बाला साहब ठाकरे जी ने उस समय की थी और आज एस के बारे में भी आज एस के बारे में भी ऐसा आई एस आई क्यों हो रहा है आज एस इसीलिए हो रहा है कि जो बांग्लादेशी आज आज जो रोहिंग्या आज इस देश में घुसे हैं आज जो जो रोहिंग्या वेस्ट बंगाल में है आज जो रोहिंग्या रो मुंबई में मुंबई में तो लाखों की संख्या में इनकी तादाद बढ़ी है तो मुझे लगता है कि जो सुप्रीम कोर्ट ने भी सुप्रीम कोर्ट ने भी कहा है इफ दे डोंट हैव लीगल स्टेटस टू स्टे इन इंडिया इफ एन इंट्रीडर कम्स डू वी गिव देम अ रेड कार्पेट वेलकम व्हाट इज द प्रॉब्लम इन सेंडिंग देम बैक ये खुद सुप्रीम कोर्ट ने कहा है लेकिन इनको दिक्कत जो है इनकी वोट बैंक है इनको अगर बाहर निकाल दिया गया तो इनको वोट कौन देगा यही इनकी सबसे बड़ी दिक्कत इसलिए एस का विरोध करने का काम यहाँ पर इन लोग कर रहे हैं आज मिजोरम में सबसे ज़्यादा अगर क्रिमिनल केसेस है तो पचास प्रतिशत आपराधिक मामले जो है ये बाहरी लोगों से जुड़े हैं आज मुंबई में लाखों की संख्या में घुसपेटियाँ यहाँ पर बांग्लादेशी घुसपेटियाँ हैं इनको फिर से जो है बांग्लादेश में भेजने का काम जो है करना चाहिए मैं यहाँ पर कुछ लोग कह रहे थे कि अन इलेक्शंस। ये जो नगर पंचायत के इलेक्शंस यहाँ पर हुए महाराष्ट्र में उस इलेक्शंस में कई कई अनोज इलेक्शंस हुए क्यों है अन इलेक्शंस? क्योंकि इनके लोग खुद फॉर्म भरने गए नहीं इसलिए अन इलेक्शंस इलेक्शन जो है वहाँ पर नगर पंचायत में हुए ये अरविंद सावंत जी तुम्हें खरे संगा तुमचे किती लोग जी हैं कि तुम्हारा कार्यकर्त्या प्रचार करने सा आज एक कार्यकर्ताओं का इलेक्शन था नगर पंचायत का इनका इलेक्शन हो गया जब लोकसभा में इनको अच्छी वोटिंग मिली तब इनको ईवीएम से शिकायत नहीं थी जब महाराष्ट्र में पूरे मेजॉरिटी के साथ सत्ता में फिर से महायुति की सरकार आई तब इनको ईवीएम दिखने लगा लोकसभा के बाद तो इनको लगने लग गया था लोकसभा के बाद इनको लगने लग गया तो अभी सरकार तो हमारी आ जाएगी महाराष्ट्र में कौन मुख्यमंत्री कौन मंत्री कौन ये मंत्री कौन ये सब इन्होंने डिसाइड कर लिया था लेकिन महाराष्ट्र की जनता ने इनको इनकी सही जगह जो है दिखाने का काम यहाँ पर किया और उस इलेक्शन के बाद अभी नगर पंचायत के चुनाव है अरविंद सावंत आई का नगर पंचायत के चुनाव है नगर पंचायत के चुनाव में जब एक कार्यकर्ता का चुनाव ये था ये कार्यकर्ता के चुनाव में यूपीटी का कौन सा नेता एक नगर पंचायत के नगर अध्यक्ष के चुनाव के लिए खड़ा है उसके इलेक्शन में गए और ये बात कर रहे हैं कि प्रचार के लिए गए ये सब घर के मुंबई से बाहर निकले नहीं है और आज यहाँ पर बात कर रहे हैं कि अनऑपोज इलेक्शन का नगर पंचायत के चुनाव में सिर्फ सत्ता पक्ष के जो लोग हैं वही इलेक्शन में दिख रहे थे वही रैली कर रहे थे और यहाँ पर ये अनऑपोज इलेक्शन के बारे में बात यहाँ पर कर रहे हैं तो यहां पर यह कहना है कि लोकसभा के बाद तो इनको पूरा भरोसा हो गया था कि महाराष्ट्र में तो अभी विपक्ष की सरकार आएगी लेकिन महाराष्ट्र की जनता ने सही जगह इनकी दिखाई फिर इनके एलओपी हमारे महाराष्ट्र के कुछ युवा नेता पावर प्रेजेंटेशन जो है लोगों के सामने लेके गए पावर प्रेजेंटेशन दिखाने से कुछ नहीं होता आप अगर उतना रिसर्च खुद की हार में अगर क्यों हारे इसके बारे में करते तो आपको जो है जवाब मिल जाता यहां पर तो जवाब देने का काम जो है सरकार जनता ने यहां पर किया है तो मुझे यहां पर किसी पे ज्यादा टिका टिप्पणी करनी नहीं है लेकिन इनको इनके नेताओं को इनको खुद को भी समझना होगा कि जब स्थानीय चुनाव है या और कोई चुनाव है वहां पर नेताओं को जो है कार्यकर्ताओं के पीछे खड़ा रहने का काम तभी तो जाके चुनाव जीतेंगे इनके नेता तो जब चुनाव होते हैं तभी बाहर चले जाते हैं ये चुनाव कैसे जीतेंगे और चुनाव हारने के बाद ईवीएम पर दोष लगाने का काम इलेक्शन कमीशन पर दोष लगाने का काम यहाँ पर कर रहे हैं मैं यहाँ पर कुछ सुझाव जो है रखना चाहूंगा एज टू कंटेस्ट आज जिस युवाओं को 18 साल में वोट देने का अधिकार है उसी युवा को आने वाले समय में इस लोकसभा का चुनाव हो विधानसभा का चुनाव हो लड़ने का अधिकार भी जो है अठारह या इक्कीस साल जो है करना अनिवार्य है क्योंकि जो वोट देकर इतना बड़ा लोकतंत्र चुनने का काम करता है वहाँ पर उसका भी अधिकार है कि आने वाले समय में उसको भी एक सुविधा अवसर जो है मिलना चाहिए वन नेशन वन इलेक्शन पे हम लोग यहाँ पर बात कर रहे हैं कि आए हर साल मतलब पाँच साल में इतने इलेक्शन हो जाते हैं कि लोकसभा हुआ फिर विधानसभा खत्म कराओ विधानसभा फिर नगर पंचायत फिर महानगर पालिका फिर जिला परिषद ऐसे हमेशा जो है पूरे पाँच साल इलेक्शन ही चलता रहता है वन नेशन वन इलेक्शन पर सरकार काम कर रही है मैं सरकार का भी धन्यवाद अदा करता हूँ कि जल्द से जल्द ये रिफॉर्म लेकर आए जिससे एक ही बार सभी इलेक्शन जो है यहाँ पर हो फिर उसी के साथ में कॉमन इलेक्ट्रल रोल हर इलेक्शन के लिए लोकसभा के लिए एक अलग इलेक्ट्रल रोल विधानसभा के लिए एक अलग इलेक्ट्रल रोल नगर पंचायत के लिए अलग इलेक्ट्रल रोल म्युनसिपल कॉरपोरेशन के लिए अलग ये तो मानेंगे आप म्युनसिपल कॉरपोरेशन के लिए अलग इलेक्ट्रल रोल मुझे लगता है एक कॉमन इलेक्ट्रल रोल सबके लिए सभी इलेक्शन के लिए होना बहुत ज़रूरी है अभी हमारा महाराष्ट्र का चुनाव चल रहा है उसके अंदर कई दिक्कतें कई टेक्निकल डिफिकल्टीज जो है आई है जब इलेक्ट्रोल uh, रोल जो है वो सपरेट किया जाता है तभी कई नाम जो है यहाँ अभी टेक्नोलॉजी भी आ गई है इसलिए हमें पता चलता है पहले जो है हमें फिजिकली ढूंढना पड़ता था लेकिन इस पर भी आने वाले समय में धीरे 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 जो है क्या हम लोग बदलाव कर सकते हैं ये सिस्टम को और कैसे स्ट्रेंथन कर सकते हैं जिससे एक ही इलेक्ट्रल रोल एक ही इलेक्ट्रल रोल सभी इलेक्शंस के लिए हो फिर उसी के साथ में सर मैडम रिमोट वोटिंग का अधिकार जो प्रवासी मज़दूर हैं जो प्रवासी मज़दूर अपना वोटिंग का अधिकार मतलब उनको वोट देने में दिक्कत होती है उनके लिए एक रिमोट वोटिंग सिस्टम की व्यवस्था भी यहाँ पर करनी बहुत ज़रूरी है और इसी के साथ में मैं आज इस इलेक्ट्रॉन रिफॉर्म पर चर्चा करने का आपने मुझे मौका दिया मैं सरकार का बहुत बहुत धन्यवाद यहाँ पर करता हूँ कि आज एक बड़ा रिफॉर्म जो है ये भारत देखने जा रहा है आने वाले समय में और हमारा लोकतंत्र इससे मजबूत होगा आपका सबका मैं महोदय आपका बहुत बहुत, बहुत यहाँ पर धन्यवाद अदा करता हूँ समाज कारण प्रशासन और राजकारणातल्या अचूक विश्लेषणासाठी बकर लाईव्हच्या सोशल मीडिया प्लॅटफॉर्म्सना लाईक फॉलो आणि सबस्क्राईब करा